वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे हाउ टू रिकॉर्ड स्क्रीन विद इंटरनल ऑडियो, यानी कि इस फ़ोन में ऑडियो के साथ साथ स्क्रीन रिकॉर्ड कैसे करें। बाय डिफ़ॉल्ट इस फ़ोन के साथ स्क्रीन रिकॉर्डर पहले से ही इंस्टॉल रहते हैं। Xiaomi स्क्रीन रिकॉर्डर का लोगो कुछ इस तरह का दिखता है। अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं वो इसी स्क्रीन रिकॉर्डर के द्वारा रिकॉर्ड किया गया था। दोस्तों सबसे पहले स्क्रीन रिकॉर्डर के ऊपर क्लिक करिए, इसके बाद एक पॉपअप आएगा। स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए रेड साइकिल पे क्लिक करना है, फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगा। इसे होल्ड करके आप इधर उधर मूव कर सकते हैं। MI रिकॉर्डर का एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, आप इस रिकॉर्डिंग को पॉज या रिज्यूम नहीं कर सकते। स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टॉप करने के लिए उस पर क्लिक करना है, फिर आपने जो रिकॉर्ड किया है वो स्टॉप होकर फाइल में सेव हो जाएगा। दोस्तों अब मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का कुछ स्पेशल सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा। इस पॉपअप में जो सेटिंग आइकॉन दिख रहा है इस सेटिंग्स पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। रेजोल्यूशन पर क्लिक करके आप वीडियो क्लियरिटी को बढ़ा या घटा सकते हैं। आप जितने ज़्यादा रेजोल्यूशन चूज़ करेंगे उतना ही अच्छा वीडियो क्वालिटी देखने को मिलेगा। वीडियो क्वालिटी में यह कि आप मेगाबिट पर सेकेंड को चूज़ कर सकते हैं। आप जितने ज़्यादा MBPS चूज़ करेंगे वीडियो का साइज उतना ही बड़ा और वीडियो का क्वालिटी उतना ही अच्छा होगा। ओरिएंटेशन में यह कि आप लैंडस्केप, पोर्ट्रेट या ऑटो पर सेट कर सकते हैं। साउंड सोर्स पर टैप करते ही आपके सामने तीनों ऑप्शन आएगा: म्यूट, माइक्रोफोन एंड सिस्टम साउंड। म्यूट सेट करने से वीडियो का साउंड म्यूट होकर रिकॉर्ड होता है। अगर आप MIC चूज़ करेंगे तब सिस्टम साउंड प्लस माइक्रोफोन के आसपास जो साउंड आएगा वो रिकॉर्ड करेगा। इंटरनल साउंड रिकॉर्ड करने के समय मीडिया वॉल्यूम फुल रखना होता है। यदि आप गेम प्ले करना चाहते हैं तो आपके लिए माइक्रोफोन ऑप्शन सबसे बेस्ट रहेगा। सिस्टम साउंड, ये केवल मोबाइल के अंदर से जो साउंड आते हैं वो रिकॉर्ड करेगा। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन क्लास वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हैं तब MIC और सिस्टम साउंड में से किसी एक को सेट कर सकते हैं। पर जिस एप्लीकेशन से रिकॉर्ड करेंगे पहले आप चेक कर लेना कि उसका साउंड रिकॉर्डिंग परमिशन ऑन है कि नहीं, क्योंकि जूम जैसा मीटिंग एप्लीकेशन में साउंड रिकॉर्ड करने का परमिशन नहीं देते हैं। इसके बाद फ्रेम रेट को फिक्स्ड ही रहने दीजिए। नेक्स्ट फ्रेम रेट में यह कि 15 FPS से लेकर 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे जितने ज़्यादा FPS चूज़ करेंगे वीडियो उतना ही अच्छा स्मूथ रिकॉर्ड करेगा। दोस्तों अगर आप इससे बेहतर स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर एक स्पेशल स्क्रीन रिकॉर्डर का लिंक दे दूंगा, जिससे आप 4K स्क्रीन रिकॉर्डिंग, 120 FPS तक का वीडियो रिकॉर्ड और भी कई सारे फीचर्स एक्सेस कर सकते हैं। उस स्क्रीन रिकॉर्डर का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन टू एंड, अगर इस ऑप्शन को डिसेबल कर देंगे तब स्क्रीन लॉक होते हुए भी स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। शो टच गेस्चर, जब हम स्क्रीन पर टच करेंगे इस तरह का गेस्चर सर्कल देखने को मिलेगा। विजुअलाइज नेविगेशन बटन, इसे इनेबल करने से रिकॉर्ड करते समय बैक बटन दबाने से बैक बटन लिखा आएगा और होम बटन दबाने से होम बटन लिखा आएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अब अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।